पार्टी फंक्शन वाले खाने अपनी जगह, लेकिन जो सुकून घर के खाने में है ना, उसकी बात कहीं भी नहीं है। आज कुछ स्पेशल नहीं, बस अपने घर का फेवरेट कंफर्ट फूड बनाया मैंने। ये है बैंगन की सब्जी। इतनी सिंपल तरीके से बनती है लेकिन बहुत टेस्टी लगती है। सबसे पहले बैंगन को फ्राई कर लेना है, फिर मिक्सर जार में सरसों, टमाटर, लहसुन और मिर्ची को पीस लेंगे। बैंगन को फ्राई करके निकालने के बाद उसमें फिर से थोड़ा सा ऑयल डाले, उसमें मैंने मेथी का फोरन दिया और सारा मसाला जो हमने मिक्सर में पीसा था, फिर जो बेसिक से मसाले होते हैं वो डाले। इनको अच्छी तरह से फ्राई करना है आपको। जब कढ़ाई तेल छोड़ने लगे तो उसमें पानी डालना है और उसको बॉयल होने के लिए छोड़ देना है। और यहाँ पर मैंने आलू ऐड किए। आलू बिल्कुल ऑप्शनल है, आपका मन है तो आप ऐड कीजिए, नहीं तो बैगन के साथ ही ये परफेक्ट सब्जी बनती है। उसके बाद लास्ट में मैंने बॉयल होने के बाद थोड़ा सा इसमें धनिया पत्ती ऐड की। तो इस ब्लॉग के लिए इतना ही। एक बार बना के जरूर से ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट मिनी ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।